अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुश रहें, आबाद रहें, इस दुआ के साथ वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल ड्रीम किचन हब में। आज बड़ी मज़ेदार, चटपटी और हर दिल अज़ीज़ रेसिपी लेकर आपके लिए आई हूँ। जी हाँ जनाब, आज हम बना रहे हैं मज़ेदार चिकन पकोड़ा की रेसिपी। तो बिस्मिल्लाह करते हैं और स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे चिकन मैंने लिया है 1 केजी और इसको साफ़ करना है, इसको वॉश अच्छे तरीके से करना है। इसको वॉश करने के लिए यहाँ पे मैं सिरका यूज़ कर रही हूँ, थोड़ा सिरका डालना है। थोड़ा-सा आप इसमें नमक शामिल करेंगे और पानी डाल के इसको 15 मिनट के लिए डिप करके आपने छोड़ देना है। 15 मिनट्स के बाद आपने चिकन को इससे निकालना है और अच्छे तरीके से वॉश करना है। वॉश करके तो यहाँ पे मैं अब ले आई हूँ। अच्छा, अब हमने इसमें हल्के-हल्के छोटे-छोटे कट्स लगाने हैं ताकि जो भी हम इसकी मैरिनेशन करेंगे वो मसाला सारा इसमें अंदर तक अच्छी तरह जज़्ब हो जाए और चिकन हमारा अंदर से कोई भी ना फीका ना लगे। यहाँ पे तकरीबन सारे कट्स मैंने लगा लिए हैं। तो अब हम इसको ना हाफ़ बॉयल करेंगे। तो बॉयल करने के लिए मैंने पानी रख दिया और उस पानी में जाएगा 1 चम्मच नमक का मैं डालूँगी और 1 ही चम्मच इसमें साबुत गरम मसाले का जाएगा। और जब पानी में अच्छे तरीके से बॉयल आना स्टार्ट हो जाए तो हम इसमें चिकन शामिल कर देंगे। अच्छा, हमें इसमें चिकन डाल के तो इसको मज़ीद 10 मिनट के लिए यहाँ पे चिकन को हमने बॉयल करना है। 10 मिनट के बाद आपने चूल्हा बंद कर देना है और चिकन को निकाल के अच्छे से उसको थोड़ा ठंडा कर लेना है। 10 मिनट बाद चिकन मैंने निकाल लिया है, उसको ठंडा कर लिया अच्छे से, चिकन बॉयल हो चुका था। अब इसकी मैरिनेशन बनानी है। मैरिनेशन के लिए जो जो चीज़ें चाहिए होंगी वो आप नोट कर लें। हाफ़ कप दही मैंने लिया है, उसको अच्छे से फेंट लिया है। अच्छा, नमक चाहिए हमें 1 स्पून, 1 टेबल स्पून नमक जाएगा। लाल मिर्च पाउडर जाएगा 1 टेबल स्पून। हल्दी जाएगी जी हाफ़ स्पून। चाट मसाला जाएगा 1 स्पून और लहसुन पाउडर अगर है तो ठीक, नहीं तो आप फ्रेश लहसुन भी इसमें पीस के 2-3 जवे डाल सकते हैं। और 1 स्पून इसमें कसूरी मेथी, साबुत धनिया 1 स्पून और साबुत ज़ीरा 1 स्पून डाल के इन तीनों चीज़ों को हाथ पे मसल के अच्छे तरीके से आपने डालना है ताकि इसका अच्छी सी खुशबू और फ्लेवर मज़ीद इसकी बढ़ जाए। और इसको फिर आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। जितने भी हमने मसाले डाले हैं उसको इस दही में अच्छे से मिक्स करके इसका ये मैरिनेशन तैयार कर लेनी है। उसके बाद हम अब इसमें चिकन डाल के तो चिकन को इस मसाले में कोट करेंगे। अच्छा, चिकन डाल के ना तो इसको हम अच्छे से हाथ से मिक्स करेंगे ताकि सारे चिकन में अच्छे से मसाला लग जाए, अंदर तक इसके अच्छे से मसाला एब्ज़ॉर्ब हो जाए, जो भी मसाले हमने यहाँ पे सारे लगाए हैं। अच्छा, यहाँ पे मतलब अच्छे से मसाले एब्ज़ॉर्ब हो गए हैं। तो अब हम चिकन पकोड़ा बना रहे हैं तो बेसन ना जाए, ऐसे तो हो नहीं सकता। जी हाँ, जब चिकन पकोड़ा बन रहा है तो बेसन तो लाज़मी जाएगा। तो बेसन के लिए यहाँ पे मैंने 4 टेबल स्पून बेसन का यूज़ किया है। अच्छा, थोड़ा-थोड़ा करके मैं इसको मिक्स करती जा रही हूँ, साथ अगर मुझे ज़रूरत महसूस होगी तो मैं साथ-साथ डालती रहूँगी। बेसन की यहाँ पे हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, सिर्फ़ इतना ही बेसन डालना है कि जितने भी जो मैरिनेशन थी वो इस पे चिकन पे अच्छे से कोट हो जाए। ज़्यादा बेसन इस पे बिल्कुल डालने की ज़रूरत नहीं है। और सबसे आखिर में मैं अब इसमें शामिल करूँगी जो इसकी खूबसूरती में 4 चाँद लगा देते हैं, तो वो चीज़ है जी। यहाँ पे मैं 1 टेबल स्पून सफ़ेद तिल का यूज़ कर रही हूँ। 1 टेबलस्पून तिल का डाल के तो वो भी मैंने इस पे अच्छे से कोट कर दिया है। और यहाँ पे सारे मसाले लगा के तो मैं इसको आधे घंटे का रेस्ट दूँगी और उसके बाद फिर फ्राई करेंगे। यहाँ पे मीडियम आंच पे मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, तो ऑयल तकरीबन हमारा गर्म हो गया। अब चिकन पकौड़ा इसमें डालते हैं और फ्राई करते हैं। सारे चिकन को आपने इस तरह डालते जाना है और इसको फ्राई करना है। अच्छा, चिकन डाल के तो आपने इसको तकरीबन 2 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि एक साइड से अच्छे तरीके से ये कुक हो जाए। अच्छा, प्यारा सा गोल्डन कलर आ जाए तो तब आपने इसकी साइड चेंज करनी है ताकि जो भी कोटिंग हमने इस पे की हुई है वो मसाला हमारा उतरे नहीं इससे। अच्छा जी, जब तक मैं यहाँ पे चिकन फ्राई कर रही हूँ, चिकन पकौड़ा हमारा फ्राई हो रहा है, तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और वीडियो अगर अच्छी लग रही है, पसंद आ रही है तो कमेंट्स भी कर दिया करें। आपके कमेंट्स से हमारी हौसला अफजाई होती है और मज़ीद अच्छा काम करने की लगन और जस्तजू पैदा होती है। और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मैं आपके लिए ऐसी नई नई अच्छी अच्छी मज़ेदार वीडियोस लेके आती रहूँ और उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो बेल आइकन को आप लाजमी प्रेस कर लें।
माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त हमारा चिकन पकौड़ा बन के रेडी हो रहा है। एक साइड से अच्छे तरीके से ये कुक हो गया था, बहुत प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया था, तो मैंने इसकी साइड अब चेंज कर दी है। टोटल ये 5 से 6 मिनट में अच्छे तरीके से ये कुक हो जाएगा, क्योंकि हाफ़ ऑलरेडी पहले कुक था और हाफ़ 5-6 मिनट में ये यहाँ पे कुक हो जाएगा। इससे ज़्यादा आपने इसको कुक नहीं करना, नहीं तो ये अंदर से सख्त हो जाएगा। तो यहाँ पे तकरीबन हमारा चिकन पकोड़ा बन के रेडी हो गया है। मैं इसको ऑयल से निकाल रही हूँ, सेपरेट कर रही हूँ और इसकी फ़ाइनल लुक डिश आउट करते हैं और आपको इसकी फ़ाइनल लुक चेक करवाते हैं। यहाँ पे देखिए जी, इसकी फ़ाइनल लुक चेक करें, कितना ज़बरदस्त मज़ेदार चिकन पकोड़ा हमारा बन के रेडी हो गया है। तो चिकन पकोड़ा को आप चटनी और टमाटो केचप के साथ सर्व करें और इन्जॉय करें फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। और कमेंट्स में मुझे बताइएगा ज़रूर कि मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। अल्लाह पाक हम सबको रिज़्क़ हलाल फरावानी से अता करे। इस दुआ के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। मिलते हैं फिर किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।